इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर हम इसका प्लग इन करते हैं, बिस्मिल्लाह, ये चार्जर प्लग इन की है तो ये इस फ्रंट के ऊपर इसकी बैटरी की लाइट या पावर की लाइट बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रही। तो ये पावर वाला बटन हम पुश कर रहे हैं लेकिन ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा, कम्प्लीटली डेड जो है ना वो लैपटॉप है। तो इसको आज रिपेयर करेंगे, देखेंगे क्या मसला है इसका। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो इसको ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ। ये लेनोवो का लैपटॉप है G500। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर हम इसका प्लग इन करते हैं, बिस्मिल्लाह, ये चार्जर प्लग इन की है तो ये इस फ्रंट के ऊपर इसकी बैटरी की लाइट या पावर की लाइट बिल्कुल भी ऑन नहीं हो रही। तो ये पावर वाला बटन हम पुश कर रहे हैं लेकिन ये टर्निंग ऑन भी नहीं हो रहा, कम्प्लीटली डेड जो है ना वो लैपटॉप है। तो इसको आज रिपेयर करेंगे, देखेंगे क्या मसला है इसका। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो इसको ओपन कर लेंगे, बिस्मिल्लाह। बैटरीज की सबसे पहले हम जो है ना उतार लेंगे, बिस्मिल्लाह। अच्छा, ये बैटरी उतर गई है इसकी भी, ये इसके स्क्रू हैं, बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह, जी ये ओपन हो गया, ठीक है। तो पहले भी वैसे रिपेयर हुआ हुआ ये, ठीक है, लेकिन फिर भी चले देखते हैं। ये मुकम्मल इसके स्क्रू वगैरह ओपन करके मदरबोर्ड इसका बाहर निकाल लेंगे, बिस्मिल्लाह। नीचे कीबोर्ड ओपन हो गया इसका। बिस्मिल्लाह, नीचे सी पैनल ओपन हो गया इसका। ये मदरबोर्ड आ गया हमारे सामने। तो ये काफ़ी काम हुआ हुआ है इसका, ठीक है। चलिए बोर्ड बाहर निकाल लेते हैं इसका पहले। बिस्मिल्लाह ले जी, ये मदरबोर्ड बाहर निकाला हमने। तो ये चेक करें, ये पहले ही बहुत सारा काम हुआ हुआ है इसके ऊपर, ठीक है। ये PF उतारे हुए हैं किसी ने, ठीक है, चेकिंग हुई हुई है। और इस साइड से ये 3-5 वोल्ट का एरिया है, ये भी काफ़ी जो है ना डिस्टर्ब किया हुआ है। उसके बाद ये चार्जिंग वाला IC है, ये काफ़ी डिस्टर्ब किया हुआ है, पता नहीं अब चार्जिंग का वाला एरिया चलता है इसका या नहीं चलता। तो ये प्रोसेसर वाला एरिया है, ये भी डिस्टर्ब किया हुआ है। चेक करते हैं, अगर तो बनेगा तो ठीक है, नहीं तो फिर इसको पैक करके मदरबोर्ड चेंज कर देंगे इसका। लेकिन फ़िलहाल पहले इसको चेक करते हैं, इसकी सप्लाई है 3-5 वोल्ट की, बनती है नहीं बनती। बिस्मिल्लाह ले जी, ये चेक करें, ये मदरबोर्ड इसका फ्रेश है। तो ये मदरबोर्ड जो है ना इसको पैक कर देंगे, पुराने वाला। तो ये कस्टमर से पूछ के अगर कस्टमर एग्री करता है तो फिर इसको मदरबोर्ड चेंज कर देंगे। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।